is me Anu Prajapati and welcome back to my YouTube channel AP Education Hub. So today in this video we'll discuss about the graphic book Bhimayana, experiences and untouchability. So you guys have asked me to upload a video on this topic. So today we'll discuss about the Bhimayana and let's see ki hum aaj kya kya topic discuss karne wale hain Bhimayana se related. So first of all we'll discuss about the introduction to this book. Then we'll discuss about the detailed summary and then we'll go through the artwork. So without any further delay, let's discuss about introduction to the Bhimayana. So guys, here is the introduction. So this book is a graphic biography of Dr. B.R. Ambedkar. So guys, here we'll discuss about the biography of Dr. B.R. Ambedkar and it's not the biography, it's graphic biography. It's mean here images and pictures have been used to show the biography or the life experiences of Dr. B.R. Ambedkar. This was published in 2011 by Navayana. It was hailed by CNN as being among the top 5 political comic books. Actually, I have forgot to mention here 5. So this book was considered as the top 5 political comic books. It is created by artist Durga Vayam and Subhash Vayam and writes by Shri Vidya Natarajan and S. Anand. So artist. If you guys are having Bhimayana book with you, then you guys can open that. And जब आप उसको open करोगे तो आपको वहाँ पर कुछ कुछ arts दिखेंगे, कुछ images दिखेंगे. तो जो भी वो art है, उसका credit दिया गया है दुर्गा वयम और सुभाष वयम को. ये प्रधान गौंड artist है, मतलब प्रधान गौंड is a art. उसके बारे में मैं आपके साथ artwork में भी discuss करूँगी. So जो art है, उसका credit दिया गया है दुर्गा वयम और सुभाष वयम को. And this book was written by Shri Vidya Natarajan and S. Anand. It has been lauded for its use of Pardhan Gond art to signify the experiences of social discrimination faced by Dr. B.R. Ambedkar. Yes, you can consider this point ki aap is book ko do points se remember kar sakte. First of all, it's used for Pardhan Gond art. In this book, Pardhan Gond art is used to signify the life experiences of Dr. B.R. Ambedkar. It's mean by using the Pardhan Gond art, whatever the social discrimination was faced by Dr. B.R. Ambedkar during his lifetime was shown with the help of images and pictures. Includes the stories from Ambedkar's childhood and youth, simple pictures and direct messages move you to tears and anger, joy and delight. So guys, इसके अंदर अंबेडकर की लाइफ स्टोरी से कुछ कुछ पार्ट्स लिए गए हैं और उनको इंक्लूड किया गया है. मतलब उनकी जो चाइल्डहुड का टाइम था उससे एक पोर्शन लिया है, एक छोटे से स्टोरी ली गई है, उसको नरेट किया गया है विद द हेल्प ऑफ सम लाइंस एंड सम पिक्चर्स. एंड देन उनकी यूथ एज में उनके साथ क्या एक्सपीरियंस रहा सोशल डिस्क्रिमिनेशन का, उन स्टोरीज को लिया गया है उनकी लाइफ से और उनको यहाँ पर इस बुक में दिखाया गया है. एंड व्हेन यू विल गो थ्रू दिस बुक, कहीं पर आपको बहुत ज़्यादा खुशी होगी, कहीं पर बहुत ज़्यादा गुस्सा आएगा और कहीं पर आपको ऐसा रोने जैसा भी फील होगा कि वाई सो मच डिस्क्रिमिनेशन, वाई सो मच सोशल डिस्क्रिमिनेशन वॉज फेस्ड बाई डॉक्टर बी आर अम्बेडकर. गाइज, एज यू नो दैट डॉक्टर बी आर अम्बेडकर इज कंसिडर्ड एज द फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, लेकिन उससे पहले उन्होंने अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा सोशल डिस्क्रिमिनेशन फेस किया बींग अ दलित. सो इट इज ब्यूटिफुली इलस्ट्रेटेड और जब आप इस बुक को पढ़ोगे तो ये बुक बहुत ही अच्छे तरीके से इलस्ट्रेटेड की गई है. सिंपल बट एट द सेम टाइम इट इज अम्यूजिंग अकाउंट ऑफ वन ऑफ द अगलीएस्ट एंड क्रूएलेस्ट फीचर ऑफ इंडियन सोसाइटी. सो व्हेन यू विल ओपन दिस बुक, द लैंग्वेज सीम्स सो सिंपल बट एट द सेम टाइम दिस सिंपल बुक शोज द अगलीएस्ट एंड द क्रूएलेस्ट फीचर ऑफ इंडियन सोसाइटी. एंड वॉट इज दिस क्रूएलेस्ट फीचर इज कास्ट सिस्टम विच डिस्टिंग्विश द इंडियन सोसाइटी among the four varnas. So Dr. B.R. Ambedkar was one of the India's foremost revolutionaries, grew up untouchable. So Dr. B.R. Ambedkar was untouchable and he was one of the foremost revolutionary of Indian independence movement. So guys, it is based on the incidents narrated by Dr. B.R. Ambedkar in his autobiographical book. Yes guys, so this book is not merely based on assumptions of the writers. Whatever is mentioned here is based on the autobiography of Dr. B.R. Ambedkar. Biography is written by someone else while autobiography is written by the same person. Words of each character. So when you will go through this book now, you will find that words of each character contained a speech bubble. It's mean whenever a character appears and he gave a speech, that speech contained a speech bubble. If the character is soft and gentle, then the speech bubble is in the shape of a bird. But if the character is cruel and callous, then the speech bubble is like a venomous coil. So इस तरीके की जो आर्ट है, जो सिंबल्स है, वो यहाँ पर इस बुक में यूज किए गए हैं. सो दैट्स ऑल अबाउट द इंट्रोडक्शन. एंड इंट्रोडक्शन, आपको दो चीज़ें याद रखनी है इसमें से. एक तो दिस बुक बेस्ड ऑन द सोशल डिस्क्रिमिनेशन एंड लाइफ एक्सपीरियंसेस ऑफ डॉक्टर बी आर अम्बेडकर एंड द यूज ऑफ प्रधान गौंड आर्ट.
Now we'll discuss about the detailed summary of this book, and if you guys are having book with you, then open this book, and whenever I'll tell you something important, you can mark there. So first of all, there is dedication and foreword. The book is dedicated to Jangad Singh Shyam, pioneer of contemporary Pradhan Gondad. So this book is dedicated to Jangad Singh Shyam, जो कि प्रधान गोंड आर्ट के एक वंडरफुल आर्टिस्ट रहे हैं. वाइल दिस बुक इज बेस्ड ऑन द लाइफ एक्सपीरियंसेस ऑफ डॉक्टर बी आर अम्बेडकर, डेडिकेट की गई है जनगण सिंह श्याम को और बेस है डॉक्टर बी आर अम्बेडकर के लाइफ एक्सपीरियंसेस. सो हाउ डज दिस बुक स्टार्ट? दिस ग्राफिक बिगिंस विद अ फ्रेम स्टोरी ऑफ एन अननेम्ड कैरेक्टर कंप्लेनिंग अबाउट दीज डैम जॉब कोटास फॉर बैकवर्ड एंड शेड्यूल कास्ट. सो ये बुक स्टार्ट किस तरीके से होती है? एक अननेम्ड कैरेक्टर अपीयर होता है, मतलब उसका नाम मेंशन नहीं है, वो आता है बुक की शुरुआत में और वो बात करने लग जाता है क्या ये जॉब कोटास दे रखे हैं बैकवर्ड क्लासेस को, शेड्यूल कास्ट को, इस तरीके की बातें वो करना शुरू करता है. देन चेंज बाय अनदर कैरेक्टर लीडिंग अबाउट द हिस्ट्री ऑफ कास्ट एट्रोसिटीज इन इंडिया. सो द फर्स्ट कैरेक्टर हु अपीयर्ड, अननेम्ड कैरेक्टर हु अपीयर्ड, टॉक्स अबाउट द जॉब कोटास विच इज गिवन टू द शेड्यूल कास्ट एंड द बैकवर्ड कास्ट. एंड इवन दो आज भी इस तरीके की बातें हमारी इंडियन सोसाइटी में होती हैं, वाई दिस कोटाज एग्जिस्टेड. सो उसके बाद एक अनदर कैरेक्टर आता है और वो कहता है, मतलब वो पूरी स्पीच देता है और बताता है कि किस तरीके की कास्ट एट्रोसिटीज इंडियन सोसाइटी में थी और इवन दो अभी भी एग्जिस्ट करती है, वो पूरी हिस्ट्री एक्सप्लेन करता है. देन वील रीड अबाउट द अम्बेडकर टू अंडरस्टैंड. सो उसके बाद हम अम्बेडकर के बारे में देखेंगे. सो देर आर थ्री बुक्स नरेटिव टू अम्बेडकर्स लाइफ. सो फर्स्ट पार्ट अगर देखें तो हमें ये बता रहा है कि इस बुक के अंदर टोटल थ्री बुक्स हैं, बुक वन, बुक टू, बुक थ्री, जो कि अम्बेडकर की लाइफ पर बेस्ड है. सो गाइज, हियर इज द फर्स्ट बुक विच इज वाटर. सो इन दिस बुक विल गो थ्रू द लाइफ इंसिडेंट ऑफ डॉक्टर बी आर अम्बेडकर वेन ही फेस्ड डिस्क्रिमिनेशन इन द फील्ड ऑफ वाटर. He was not supposed to have water from the hand pump where other children are having water. So, ये सीन हम यहाँ पर देखेंगे. The scene sets in 1901. So, ये जो first book का scene start होता है, ये 1901 में होता है. When Dr. B.R. Ambedkar was ordinary 10-year-old boy from Mahar community. So, Mahar community is a Dalit community. So, Dr. B.R. Ambedkar लगभग 10 साल के बच्चे हैं and he was humiliated by Brahmin teacher and peon. They were paranoid about the possibility of contamination and refuse him water. So Dr. B.R. Ambedkar was 10-year-old boy and he was asking his Brahmin teacher to have water, but his teacher was not allowed him and at the same time peon was not allowed him. So na to Brahmin teacher aur na peon Dr. B.R. Ambedkar ko pani peene ke liye allow karte hain. Unhein lagta hai ki agar Dr. B.R. Ambedkar pani peene gaye, he belonged to the Dalit एंड अनटचेबल कास्ट, तो अगर वो पानी पीने जाएंगे तो हो सकता है पानी जो है वो कंटामिनेट हो जाए, पॉल्यूट हो जाए, इसीलिए वो डॉक्टर बी आर अम्बेडकर को पानी पीने जाने से मना कर देते हैं. यंग भीम एट होम आस्क्ड हिज आंट व्हाई ही कैन नॉट ड्रिंक वाटर फ्रॉम द टैंक लाइक अदर बॉयज डिस्पाइट बीइंग क्लीनर देन द अपर कास्ट स्टूडेंट्स. सो डॉक्टर बी आर अम्बेडकर को ये बात बड़ी लग जाती है कि वो उन्हें ये कहा जाता है तुम लोअर कास्ट से हो इसलिए तुम पानी नहीं पी सकते. सो डॉक्टर बी आर अम्बेडकर जब अपने घर जाते हैं वो अपनी आंट से पूछते हैं कि वो हैंडपम्प से पानी क्यों नहीं पी सकते जहाँ से और बच्चे पीते हैं, और जबकि वो अपर कास्ट के जो बच्चे हैं उनसे ज़्यादा साफ दिखाई देते हैं. इट शोज कि जो अपर कास्ट के बच्चे हैं वो गंदे वंदे कपड़े पहनकर आते हैं. डॉक्टर बी आर अम्बेडकर वॉर द क्लीन क्लोथ्स डिस्पाइट ऑफ दैट ही वॉज नॉट अलाउड टू हैव वाटर. दिस पोर्शन ऑफ अम्बेडकर जक्स्टापोजेस हिज फादर्स वर्क इन गोरेगांव. सो ये इनको डॉक्टर बी आर अम्बेडकर को पानी पीने के लिए अलाउ नहीं किया जाता. ये वाला जो इंसिडेंट है ये बिल्कुल ही जक्स्टापोज है उनके फादर के वर्क के जो कि वो गोरेगांव में कर रहे थे. जक्स्टापोज इट्स मीन कंप्लीटली अपोजिट. यहाँ पर इन्हीं को पानी नहीं पीने दिया जा रहा एंड हिज फादर वॉज एंटेल्स हेल्पिंग बिल्ड अ वाटर टैंक फॉर द फेमाइन स्ट्राइकन पीपल. बी आर अम्बेडकर के जो फादर है वो एक वाटर टैंक बिल्ड करवा रहे हैं क्योंकि उस एरिया में गोरेगांव में फेमाइन मतलब सूखा पड़ गया और लोगों को पानी की फैसिलिटी नहीं है, तो वो वहाँ पर वाटर टैंक क्रिएट करा रहे हैं ताकि जो लोग हैं उन्हें पानी मिल सके. और यहाँ पर उसकी अपोजिट सिचुएशन है कि उन्हीं के बेटे को पानी नहीं मिल पा रहा. सो ये सिचुएशन थी, तो आपको भी यहाँ पर लग रहा होगा कि ऐसा क्यों हो रहा था उनके साथ, बट उस टाइम में इस तरीके की एट्रोसिटीज इंडियन सोसाइटी में एग्जिस्ट करती थी. देन प्लॉट शिफ्ट्स एंड भीम अलॉन्ग विद हिज सिबलिंग्स इनवाइट्स टू स्टे विद हिज फादर इन मैसूर.
उसके बाद ये पानी वाला प्लॉट चेंज हो जाता है और डॉक्टर बी आर अम्बेडकर जो है वो अपने सिबलिंग्स के साथ अपने फादर के यहाँ पर जाते हैं मैसूर में. उनके फादर मतलब बेसिकली उनको इनवाइट किया जाता है. सो बी आर अम्बेडकर अपने सिबलिंग्स के साथ जाते हैं अपने फादर से मिलने मैसूर. दे रीच्ड एट द स्टेशन बट नो वन हैज कम टू रिसीव देम. दे सीक हेल्प फ्रॉम द स्टेशन मास्टर. सो डॉक्टर बी आर अम्बेडकर विद हिज सिबलिंग रीच द मैसूर रेलवे स्टेशन बट देयर नो वन हैज कम टू रिसीव देम. कोई भी उन्हें पिकअप करने के लिए नहीं आता. देन दे सीक फॉर हेल्प. वो ढूंढते हैं कि अब हम किसकी मदद लें. एंड देन उन्हें स्टेशन मास्टर देखता है. वो स्टेशन मास्टर से हेल्प लेने के लिए जाते हैं. स्टेशन मास्टर पहले तो उनसे बड़े अच्छे से बात करता है बट सडनली ही बिकेम होस्टाइल एज ही कम्स टू नो दैट दे आर महार्स. अचानक से ही उनका बिहेवियर बदल जाता है स्टेशन मास्टर का जब उन्हें पता लगा कि ये बच्चे तो महार कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं. ही फाइंड्स देम अ कार्ट ऑन वन कंडीशन एंड दैट कंडीशन इज टू पे डबल बिकॉज दे बिलोंग टू महार कम्युनिटी. सो इट्स लाइक अ पेनल्टी फॉर दैम टू पे डबल. सो वो कहते हैं स्टेशन मास्टर कि हम तुम्हें दे दें मतलब कार्ट अरेंज करा देंगे बट यू हैव टू पे डबल फॉर दैट. सो इवेंचुअली दे रीच एट देयर डेस्टिनेशन. वो अपने फादर के यहाँ पहुँच जाते हैं एंड हिज फादर्स सेक्रेटरी हैड फॉरगेटन टू इन्फॉर्म हिम ऑफ देयर अराइवल. एक्चुअली वॉट हैपेंड डॉक्टर बी आर अम्बेडकर्स फादर सेक्रेटरी फॉरगेट टू इन्फॉर्म हिज फादर अबाउट दैट हिज चाइल्ड इज कमिंग विद हिज सिबलिंग. सो ये सीन होता है यहाँ पर एंड देन नरेटिव वॉइस मूव्स बैक टू फ्रेम स्टोरी. ये मतलब अब तक स्टोरी चल चुकी है. अब आता है इस बुक का कंक्लूजन. और कंक्लूजन किस तरीके से आता है दैट वन नरेटिव वॉइस मूव्स बैक टू फ्रेम स्टोरी एंड दिस नरेटिव वॉइस इज अननेम्ड. वी डोंट नो हु इज द कैरेक्टर बिहाइंड दैट. कौन ये सारी चीजें कंक्लूड कर रहा है. अननेम्ड स्टोरी टेलर कंक्लूड्स दैट अम्बेडकर सेड इट वॉज बिकॉज ऑफ द सेक्रेटरीज मिस्टेक ही हैज लर्नड द मोस्ट अनफॉरगेटेबल लेसन अबाउट अनटचेबिलिटी. सो अम्बेडकर बहुत खुश फील करते हैं. वो अच्छा फील करते हैं. वो कहते हैं कि बिकॉज ऑफ द सेक्रेटरीज मिस्टेक उन्हें पता चला एक लेसन अनटचेबिलिटी का कि इंडियन सोसाइटी में अनटचेबिलिटी जो है वो कितनी ज्यादा हद तक एग्जिस्ट करती है. एंड ही कंसीडर्ड इट एज वन ऑफ द मोस्ट अनफॉरगेटेबल लेसन अबाउट ऑफ हिज लाइफ अबाउट अनटचेबिलिटी. सो दिस सेक्शन एंड्स विद एन अकाउंट ऑफ अम्बेडकर महाड़ सत्याग्रह अगेंस्ट द lack of access to water from the Chavadar tank. So ये section जब आप देखोगे अगर आपके पास book है तो आप last के page पर जाकर देख सकते हो कि खत्म इस तरीके से होता है कि अम्बेडकर का एक narrative बताया गया है कि वो महाड़ सत्याग्रह start करते हैं Chavadar tank के Chavadar tank से ताकि सभी लोगों को पानी available हो सके उसके लिए. So guys in this way this first book Water Ants. So we have gone through that Ambedkar being a Dalit was not supposed to have water from the water tank from where other upper class students were having water. So this was a kind of social discrimination which he faced during his lifetime. Now I'll go through the second book. So guys here is the book 2 which is Shelter. So guys this book sets in 1917. Ab Ambedkar jo hai wo adult ho chuke 1917 mein ye book set hoti hai. And after Ambedkar's return from Columbia University to work for the Maharaja of Baroda who had sponsored his education. सो गाइज ये जो बुक है ये सेट होती है 1917 में एंड एट दिस टाइम अम्बेडकर हैज़ रिटर्न फ्रॉम कोलंबिया यूनिवर्सिटी एंड हिज एजुकेशन इन द कोलंबिया यूनिवर्सिटी वॉज स्पॉन्सर्ड बाय द महाराजा ऑफ बरोडा. जो भी उनका खर्चा हुआ है उस एजुकेशन में उसके लिए किसने फीस पे की महाराजा ऑफ बरोडा ने. सो अब यहाँ पर उन्हीं के लिए काम करने के लिए आ रहे हैं अम्बेडकर. स्टार्ट्स विद बोर्डिंग ट्रेन टू बरोडा. तो उनकी जो भी एजुकेशन का खर्चा था सब महाराजा ऑफ बरोडा ने दिया. अब अम्बेडकर आ रहे हैं महाराजा ऑफ बरोडा के लिए ही काम करने के लिए तो उनको वहाँ पर पहले पहुँचना पड़ेगा. तो इंडिया पहुँचने के बाद जो अम्बेडकर हैं वो ट्रेन लेते हैं बरोडा के लिए एंड ही एंगेज इन अ कॉन्वर्जेशन विद अ ब्राह्मिन इन द ट्रेन. एंड देन ड्यूरिंग दैट कॉन्वर्जेशन अम्बेडकर रियलाइजेज हिज स्टेटस एज एन अनटचेबल. इंडिया में आते ही उन्हें पता चल गया दैट ही इज अनटचेबल. Although he is forgotten by him during his stay abroad is still an enormous issue in India. While Ambedkar was living abroad, he has forgotten completely that he is untouchable. But after returning India, within few hours, he has realized that he is an untouchable boy, which is still an enormous issue in India. Ambedkar कहते हैं ये चीज़. So in Baroda, he denied entry into a Hindu hotel due to his caste status. So when he reached Baroda, नाइट हो जाती है तो अम्बेडकर अपने लिए होटल ढूंढना स्टार्ट करते हैं बट कोई भी हिंदू होटल उन्हें परमिट नहीं करता बिकॉज ऑफ हिज कास्ट स्टेटस.
his friend evade helping him citing problems at home. Even though जो उनका friend होता है वो इनके साथ ही होता है अभी तक, लेकिन वो भी इन्हें छोड़कर चला जाता है कि तुम कामाथी बाग पब्लिक गार्डन में वेट करो, मेरे घर में कुछ प्रॉब्लम है और मुझे जाना पड़ेगा. इस तरीके की सिचुएशन अम्बेडकर के साथ यहाँ पर होती है. सो ये सेक्शन किस तरीके से कंक्लूड किया जाता है, दिस सेक्शन एंड्स विद अ नरेटिव वॉइस फ्रेम स्टोरी री इमर्जिंग एंड हाईलाइटिंग कास्ट बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन प्रैक्टिस्ड बाय लिबरल सिटी ड्वेलर्स. कि जो अपने आप को सो कॉल्ड लिबरल कहते हैं वो सिटी ड्वेलर्स भी डिस्क्रिमिनेशन करने में पीछे नहीं है. एंड देन हियर इज एन आर्टिकल, इफ यू ओपन द बुक यू विल फाइंड एन आर्टिकल फ्रॉम द हिंदू टाइटल्ड दलित सिबलिंग्स थ्रेश्ड बाय लैंडलॉर्ड्स. सो गाइज द नेम ऑफ दिस बुक इज शेल्टर एंड अम्बेडकर वॉज नॉट गेटिंग एनी स्टे इन एनी हिंदू होटल बिकॉज ऑफ हिज कास्ट आइडेंटिटी. नाउ विल गो थ्रू द थर्ड बुक. सो गाइज हियर इज द थर्ड बुक ट्रेवल. दिस बुक सेट्स इन औरंगाबाद इन 1934. तो इस बुक की सेटिंग 1934 की है. हियर अम्बेडकर ट्रेवल्स टू दौलताबाद विद अ ग्रुप ऑफ पॉलिटिकल वर्कर्स ऑफ महाड़ एंड अनटचेबल कास्ट. तो इसमें अम्बेडकर जो है वो दौलताबाद जाते हैं, कुछ पॉलिटिकल वर्कर्स भी उनके साथ होते हैं जो कि महार और अनटचेबल कास्ट के ही होते हैं. अम्बेडकर रेमिनिसेंस अबाउट हिज एक्सपीरियंस ड्यूरिंग हिज ट्रिप टू बॉम्बे इन 1929. सो अम्बेडकर जो है अपनी ट्रिप के बारे में याद करते हैं, अपने एक्सपीरियंस याद करते हैं जब वो बॉम्बे में थे 1929 में, उन एक्सपीरियंसेस के बारे में. अनटचेबल्स ऑफ 40 गांव सेंट देयर नेफ्यू टू ड्राइव अम्बेडकर टू देयर हाउस बिकॉज अ टांगा ड्राइवर रिफ्यूज टू गिव अ राइड टू महार. सो गाइस थर्ड बुक में अम्बेडकर जा रहे हैं दौलताबाद कुछ पॉलिटिकल वर्कर्स के साथ जो कि अनटचेबल और महार कम्युनिटी से ही बिलोंग करते हैं. तो यहाँ पर अम्बेडकर अपने लाइफ एक्सपीरियंस याद करते हैं जो उनके साथ 1929 में हुआ. और वो बताते हैं कि वो एक बार 40 गांव गए थे और 40 गांव में जब वो गए तो वहाँ के जो टांगा ड्राइवर थे उन्होंने अम्बेडकर को टांगा पर बिठाकर राइड देने से मना कर दिया बिकॉज ही बिलोंग टू महार कम्युनिटी. सो उन्हें जाना तो था, दैट्स वाई जो 40 गांव के लोग होते हैं वो एक लड़के को जो कि नेफ्यू होता है उनका, उसको बोल देते हैं कि तुम अम्बेडकर को घर तक छोड़ो. उसको टांगा चलाना आता ही नहीं था. दैट ड्राइवर अनस्किल्ड मेट विद एन एक्सीडेंट. सो वो अनस्किल्ड था, उसे टांगा चलाना आता नहीं था, उसका एक्सीडेंट हो जाता है. बट ही रिसीव्ड प्रॉम्प्ट मेडिकल एड, इमीडिएट मेडिकल एड उसे मिल गई, इस वजह से उसकी जान बच गई. देन अम्बेडकर कन्फ्रंट्स द हार्श ट्रूथ दैट इन इंडियन ग्रेडेड सोसाइटी सॉरी दैट इन अ ग्रेडेड इंडियन सोसाइटी highly educated and renowned Dalit will continue to be oppressed and deprived of dignity. In 1929, Ambedkar was a student or a graduate of Columbia University. He was highly educated and renowned. Despite of the fact, he was not getting a ride because he was belonged to a Mahar community. It's mean, India mein abhi bhi hum na to kisi ki education dekhte hain, na uska status dekhte hain, matlab uska background hamesha hum caste ke way mein dekhte hain. सो यहाँ पर अम्बेडकर एक चीज़ कन्फ्रंट करते हैं कि इंडियन रियलिटी की ये हार्श ट्रुथ है, मतलब ये कड़वी सच्चाई है कि यहाँ पर आपकी पढ़ाई से आपके मतलब आप कितने ज़्यादा एजुकेटेड हो चुके हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता. एक दलित चाहे कितना ही एजुकेटेड हो, कितना ही रिनॉर्ड हो, उसको फिर भी ऑप्रेस किया जाएगा एंड ही विल बी डिप्राइव्ड ऑफ द डिग्निटी. उसे डिग्निटी से रहने ही नहीं दिया जाएगा, उसे पॉइंट पॉइंट पर याद दिलाया जाएगा दैट यू आर अ अनटचेबल और यू बिलोंग फ्रॉम दैट particular community. So here cases were mentioned of Dalits being denied medical care by hospitals. And when you'll open the book, you'll find that there were some incidents which were mentioned in the book. And here the Dalit persons were not getting proper medical aid because of their caste. Doctor is not supposed to looking for a caste. For him, every patient should be equal. But despite of it, Dalit were denied of the medical aid. Then narrative shift to the present. Ambedkar and his colleagues are prevented from drinking from the water tank at Daulatabad fort by a mob of Muslims. So Ambedkar abhi Daulatabad ja rahe the kuch political leaders ke saath, humne abhi dekha tha, but achanak se wo yahan par incident dal dete 1929 wala. Ab 1929 wala incident khatam hone ke baad wo present mein aate hain aur kya hota hai yahan par, Ambedkar ko unke colleagues ko pani nahi peene diya jata Daulatabad fort ke tank se. एक मुस्लिम मॉब वहाँ पर, मॉब मतलब ग्रुप ऑफ पीपल, मुस्लिम मॉब वहाँ पर आ जाता है और उनको पानी पीने से मना कर देता है. सो ये सेक्शन किस तरीके से कंक्लूड होता है, दिस सेक्शन एंड्स डिस्कसिंग अम्बेडकर्स कंट्रीब्यूशन टू सोशल इक्वालिटी एंड जस्टिस इन इंडिया
एज बोथ एन एगिटेटर एंड एन आर्किटेक्ट ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। ये सेक्शन खत्म होता है इस वे में कि अंबेडकर दलित थे, उन्होंने अपनी लाइफ में इतना ज्यादा सोशल डिस्क्रिमिनेशन फेस किया दैट ही डजेंट वॉन्ट कि ऐसा डिस्क्रिमिनेशन किसी और को भी फेस करना पड़े। तो उन्होंने इतना ज्यादा कॉन्ट्रीब्यूशन दिया है इन द फील्ड ऑफ सोशल इक्वालिटी और इधर इट इज जस्टिस। सो ये सेक्शन इसी वे में खत्म होता है कि अंबेडकर के कॉन्ट्रीब्यूशन को डिस्कस किया जाता है इन द फील्ड ऑफ सोशल इक्वालिटी एंड जस्टिस इन इंडिया, बोथ एन एगिटेटर एंड आर्किटेक्ट ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। देन द पॉलेमिक ऑफ गांधी वर्सेज अम्बेडकर टूवर्ड्स द एंड ब्रिंग द रीडर्स अटेंशन दैट अनलाइक गांधी वॉज अ फार मोर यूनिवर्सल स्ट्रगल अगेंस्ट इनजस्टिस प्रिपरेटेड बाय होम ग्रोन कास्टियस्ट ऑपरेसर। उसके बाद गांधी और अंबेडकर की एक ऐसी पीस ऑफ राइटिंग आती है जो कहीं ना कहीं कॉन्ट्राडिक्शन क्रिएट कर सकती है, कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट कर सकती है और रीडर्स की अटेंशन उसकी तरफ ले जाई जाती है कि अनलाइक गांधी अंबेडकर वॉज अ फार मोर यूनिवर्सल स्ट्रगल अगेंस्ट इनजस्टिस। गांधी से ज़्यादा इनजस्टिस अंबेडकर ने फेस किया अपनी लाइफ में, उन्होंने रियल इनजस्टिस फेस किया अपनी आंखों से, खुद उन इनजस्टिसेस को देखा है, महसूस किया है। ग्रोन कास्टियस्ट ऑपरेसर, इस कास्ट बेस्ड सोसाइटी ने उन्हें हमेशा ऑपरेस और सप्रेस किया है। सो गाइज दैट्स ऑल अबाउट द बुक थ्री, नाउ विल डिस्कस अबाउट द बुक फोर। सो गाइज हियर इज द बुक फोर एंड दिस बुक इज आर्ट ऑफ भीमायना। दिस सेक्शन फोकसेस ऑन द मेकर ऑफ भीमायना थ्रू द इमेज टेक्स्ट लैंग्वेज। सो यहाँ पर इस बुक में किस तरीके की आर्ट यूज की गई है, किस तरीके की इमेज यूज की गई है, बेसिकली आउटर लुक को दिखाया गया है। सो इमेज टेक्स्ट लैंग्वेज है, कहीं पर इमेज की फॉर्म में आप चीजें समझने की कोशिश कर रहे हो। सो इट इज बेस्ड ऑन द इमेज टेक्स्ट लैंग्वेज, नरेटेड थ्रू द वॉइस ऑफ दुर्गाबाई वयम एंड सुभाष वयम, बोथ ऑफ द आर्टिस्ट एज आई टोल्ड यू इनिशियली। दे डिस्क्राइब देयर ओन बैकग्राउंड, कम्युनिटी एंड इंपॉर्टेंस ऑफ अम्बेडकर्स लाइफ इन देयर ओन लाइफ। सो दुर्गाबाई वयम एंड सुभाष वयम, दे बोथ टॉक्ड अबाउट देयर बैकग्राउंड, देयर कम्युनिटी, इट्स मीन दे ऑल्सो बिलोंग फ्रॉम लोअर कास्ट, एंड दे टॉक्ड अबाउट द इम्पॉर्टेंस ऑफ अम्बेडकर्स कॉन्ट्रीब्यूशन इन देयर लाइफ, कि जिस तरीके के कॉन्ट्रीब्यूशन और कदम अम्बेडकर ने उठाए उसकी वजह से इनकी लाइफ में क्या क्या चेंजेस आए। सो दे टॉक्ड अबाउट द कॉन्ट्रीब्यूशन और इम्पॉर्टेंस ऑफ अम्बेडकर। देन एस आनंद एक्सप्लोर्स द सोर्सेज एंड मेकिंग ऑफ भीमायना। उसके बाद जो ऐसा आनंद है वो किस तरीके से भीमायना को इन्होंने क्रिएट किया, क्या क्या उसके लिए सोर्सेज रहे और उसके बारे में बातें करते हैं। इन दिस प्रोसेस ही पॉइंट्स आउट द रोल ऑफ प्रधान गोंड आर्ट एज द ट्रेडिशनल बियरर्स ऑफ द कम्युनिटी इन सेंट्रल इंडिया। सो प्रधान गोंड आर्टिस्ट आर अ ट्राइबल ग्रुप विच इज लिविंग इन द सेंट्रल इंडिया। सो प्रधान गोंड आर्ट का भी इसमें एक इंपॉर्टेंट रोल रहा है, बिकॉज कई बार ऐसा होता है कि हम लैंग्वेज के थ्रू अपने मैसेज एनकोड करते हैं, बट यहाँ पर इमेजेस के थ्रू आप तक मैसेज भी पहुंचाए गए हैं। सो प्रधान गोंड आर्ट का भी एक इंपॉर्टेंट रोल है यहाँ पर। ही पॉइंट्स आउट द कम्युनल नेचर ऑफ वयम्स क्रिएटिव प्रोसेस एंड डिस्क्राइब्स द इंपॉर्टेंस ऑफ रिकॉग्नाइजिंग द ट्रेडिशनल क्राफ्ट पर्सन एज आर्टिस्ट। उसके बाद वो बताते हैं कि जो वयम की क्रिएटिवनेस है और जो प्रोसेस है, मतलब इन्होंने ये इन सबका एक कोलैबोरेटिव प्रोसेस था, है ना, आनंद इस चीज़ को कहते भी हैं कि इन सबका एक कोलैबोरेटिव प्रोसेस था, इसका हम किसी एक को क्रेडिट नहीं दे सकते कि किसी एक ने बनाई है, हम सब ने मिलकर इसको बनाया, इट्स अ कोलैबोरेटिव प्रोसेस। एंड देन ही डिस्क्राइब्स द इंपॉर्टेंस ऑफ रिकॉग्नाइजिंग द ट्रेडिशनल क्राफ्ट पर्सन एज आर्टिस्ट। हमेशा हम क्या करते हैं कि प्रोफेशनल आर्टिस्ट की बात करते हैं, बट वी डोंट लाइक टू टॉक अबाउट द ट्रेडिशनल आर्टिस्ट। वाइल ट्रेडिशनल क्राफ्ट पर्सन एज अ रियल आर्टिस्ट, उन्हीं से ही ये जो आर्ट बनी है ये प्रोफेशनल लेवल तक पहुंची है। सो वी शुड ट्राई टू कंसीडर द ट्रेडिशनल क्राफ्ट पर्सन एज अ रियल आर्टिस्ट। दिस सेक्शन कंक्लूड्स विद अ फोकस ऑन द नीड टू एड्रेस कास्ट एंड इट्स कंटिन्यूड प्रेजेंस एज अ डिस्क्रिमिनेशन इन इंडिया। सो ये सेक्शन किस, ये बुक किस तरीके से कंक्लूड होती है कि इंडियन सोसाइटी में हमें कास्ट सिस्टम के बारे में बात करनी चाहिए और उसकी जो ये कंटिन्यूएशन है उसको खत्म करने की कोशिश करनी चाहिए, इट्स कंटिन्यूड प्रेजेंस ऑफ डिस्क्रिमिनेशन, क्योंकि आज भी कास्ट डिस्क्रिमिनेशन इंडिया में होता है। दो वी नो कि कम होता है, वी आर लिविंग इन मेट्रोपॉलिटन सिटी तो यहाँ पर नहीं है, बट अगर आप किसी गाँव से या विलेज से बिलोंग करते हैं तो आपको वहाँ पर इस तरीके का डिस्क्रिमिनेशन आज भी देखने के लिए मिल जाएगा। So guys, that's all about the all book. Now we'll discuss about the artwork, which is very short. So guys, there is the artwork, and throughout this book, you will find the nature imagery. If you guys having book, तो आप open करके देख सकते हो कि पूरी book में nature imagery का use किया गया है. Fortress, fires, beast. देखो जो fort हैं, उनको fires, beast की तरह दिखाया गया है ना, जो जंगली beast होते हैं उनकी तरह. Train को snakes की form में symbolize किया गया है. Road को, अब देखो जो road होते हैं वो लंबे लंबे होते हैं,
एंड पिकॉक की जो नेक होती है वो भी बहुत लंबी होती है, जो सड़क है उनको पिकॉक की नेक की फॉर्म में दिखाया गया है, आप इसको मैच कर सकते हो बुक में। एंड देन हैंडल ऑफ अ हैंड पंप, उससे हम अपनी प्यास बुझाते हैं, तो वो भी एलिफेंट की ट्रंक के फॉर्म में दिखाया गया है। सो इस तरीके की इमेजरी यूज की गई है, ऑल दीज आर नेचर इमेजरी। सो फर्स्ट सेक्शन डील्स विद द राइट टू वाटर। हमने देखा जो फर्स्ट सेक्शन है वो राइट टू वाटर की बात करता है। सो ऑल द इमेजरी वॉज बेस्ड ऑन वाटर, सारी इमेजरीज में वाटर की यूज की गई है। एंड वेन यू विल मूव ऑन टू द सेक्शन ऑन शेल्टर, यू विल फाइंड द रिकरिंग इमेजेस ऑफ बैनियन ट्री एंड ट्विस्टेड रूट्स, बिकॉज बैनियन ट्री इज लाइक सो वास्ट, उसके ऊपर बहुत सारे बर्ड्स रहते हैं, कई सारे पक्षियों का वो घर होता है ना, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का, छोटे छोटे इंसेक्ट्स का, बर्ड्स का। सो बैनियन ट्री बहुत वास्ट होता है और उसके ट्विस्टेड रूट्स के अंदर भी बहुत सारे मतलब इंसेक्ट्स रहते हैं। सो सेक्शन ऑन शेल्टर में हम देखेंगे कि बार बार बैनियन ट्री की रूट्स हैं, कहीं पर बैनियन ट्री की लीव्स हैं, उस तरीके से उसको दिखाया है। एंड देन मेटाफर ऑफ कार्निवर्स एंड हार्बिवर्स यूज फॉर ब्राह्मिन्स एंड दलित्स। सो कार्निवर्स मेटाफर इज यूज फॉर दलित्स एंड हार्बिवर्स मेटाफर इज यूज फॉर ब्राह्मिन्स। सो इस तरीके की आपको इस बुक में बहुत सारी इमेजरीज मिल जाएंगी, आप जब खुद चेक करने की कोशिश करोगे तो आपको इंजॉयबल भी लगेगा। यू कैन ट्राई दिस आउट। सो दैट्स ऑल अबाउट दिस बुक एंड आई होप आपको ये बुक जो है इसकी समरी अच्छे से क्लियर हो गई होगी। स्टिल इफ यू गाइज आर हैविंग एनी डाउट देन यू गाइज कैन आस्क मी इन द कॉमेंट बॉक्स। ऑल्सो यू कैन कॉन्टेक्ट मी इंस्टाग्राम, फेसबुक पेज एंड व्हाट्सएप। आई विल गिव द लिंक ऑफ ऑल द थ्री इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स। एंड इफ यू गाइज वॉन्ट कि हम नेक्स्ट जो भी टॉपिक है वो क्या डिस्कस करें, वो भी आप मुझे कॉमेंट बॉक्स में बता सकते हो। एंड आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके बताएं कैसी लगी, अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।